चैनल है। देखिए न्यू कोचिंग का उद्घाटन हुआ है, ये हमारे सर है। देखिए उद्घाटन न्यू कॉलेज का हुआ है। देखिए सेटअप सब बनना है, सब सेटअप बनना है गाइस। वीडियो को ज़्यादा प्यार करें भाई। ये देखिए हम लोग का नया सेटअप बनना है, ये नया सेटअप है हम लोग का। देखिए हम लोग सर है, ये देखिए बादल भाई, ये आदित्य दोस्त हैं। हाय बोल दो मेरे फैमिली को, इंस्टा फैमिली को। अरे नाटे हाय बोल दो, हाय बोल दो बेबी। तुम भी हाय बोल दो मोटे। हेलो गाइस, ये देखिए वो वायरल हो जाएगा वीडियो। तो देखिए ये मेरे दोस्त लोग आ रहे हैं। ये देखिए सब सेटअप हो चुका है। ये हम लोग का कोचिंग सेंटर है। आप लोग बताएं गाइस कैसा है। देखिए ये देखिए बादल में भी और नाटे।